रोम रोम भाइयों। अच्छा हाँ बाबू तने रूम मिल जाती रहेला चाचा। हाँ बाबू रूम मिल जाएगा। कहने मिलती चाचा? बस यहीं पे है। रूम से पहले फैसिलिटी देख लो। बताओ देखो पार्क बनल है। अच्छा इधर देखो बगल में स्विमिंग पूल है। फिर इधर देखो बास्केटबॉल का बना हुआ है। बहुत बढ़िया है चाचा। है चाचा तो कितना रेंट लगती चाचा? 400 रुपये बाबू। 400 रुपये महीना के चाचा? हाँ बाबू 400 रुपये महीना। तो रूम किधर है? बस रूम बगल में है। जाओ रूम देख लो। अब देख तू, अब देख तू, अब तू गया बेटा, अब तू गया। देख तेरी औकात मैं दिखाता हूँ तुझे। देख एक में खाली चूहा ना चाहो ना तोरा ले 400 में न रसियन नाचते।